أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخريب. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. علم و دولت ہے جو کبھی لٹتی نہیں، इल्म वो दौलत है जो कभी लुटती नहीं، खर्च करने से कभी घटती नहीं। सामईन मोहतरम، आज हम हामिलीन कुरान के ताल्लुक से बात करेंगे और इल्म दीन के ताल्लुक से बात करेंगे। हदीस मुबारक में आता है، तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम व मुस्लिमा औ कमा قال عليه الصلاة والسلام کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان، مرد، عورت، ہر ایک پر فرض ہے، بشرطے کہ وہ مسلمان ہو۔ ہر مسلمان پر علم دین کا حاصل کرنا فرض ہے۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا ایک ایک حرف مبنی بر حق اور مبنی بر صدق ہے، وہ شخصیت فرما رہی ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، کہ مسلمان کے اوپر علم دین کا حاصل کرنا فرض ہے، خواہ وہ مرد کی صورت میں ہو یا عورت کی صورت میں ہو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ علم دین کا حاصل کرنا لازم اور ضروری ہے۔ مسلمانوں کو علم دین کی طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے، اور اس سے ہٹ کر جو بھی وہ علم حاصل کرتا ہے وہ اس نیت سے ہونا چاہیے کہ ہم اس زبان کے ذریعے سے قرآن کو سمجھیں اور قرآن کو سمجھائیں۔ اس نیت سے اگر آپ کوئی بھی علم حاصل کر رہے ہیں تو وہ علم آپ کی نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے، آپ کی ہدایت کا ذریعہ بن سکتا۔ قرآن مقدس کے تعلق سے رب تعالیٰ نے فرمایا کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کی صورت میں ہم آپ پر جو کتاب نازل فرما رہے ہیں وہ کیوں نازل فرما رہے ہیں؟ اس کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے لتخرج الناس، تاکہ اس کتاب کے ذریعے سے آپ لوگوں کو تاریکیوں سے نکال کر، جہالت سے نکال کر، کفر کی دلدل سے نکال کر روشنی کی طرف لاؤ۔ وہ روشنی اسلام کی روشنی ہے، وہ روشنی شریعت محمدیہ کی روشنی ہے، وہ روشنی علم دین کی روشنی ہے۔ اس کے ذریعے سے تم لوگوں کو کفر کی، شرک کی، بدعات کی، خرافات کی، رسومات کی، ان ساری ظلمات سے، ان ساری تاریکیوں سے نکال کر ایک ڈگر پر لوگوں کو لے آؤ۔ یہ اس کتاب کا بنیادی مقصد اور غرض ہے۔ پتہ یہ چلا کہ قرآن پاک کا نزول اس مقصد سے ہوا، اس غرض سے ہوا کہ قرآن ہمارے لیے راہ ہدایت ہے، اس کو ہم پڑھیں تو اس کے ذریعے سے ہدایت حاصل کریں، اس کو ہم پڑھیں تو اصلاح نیت سے پڑھیں، اس کو ہم پڑھیں تو اس غرض سے پڑھیں کہ یہ اللہ کا تعارف کرانے والی ہو۔ اگر ہم اس کو پڑھیں تو اس نیت سے پڑھیں کہ اس کے اندر ایک ایک حرف کی ہم اتباع کریں گے، ہم اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالیں گے۔ اگر آپ قرآن پاک کی تلاوت فرماتے ہیں تو آپ اس نیت سے فرمائیے، آپ اس ارادے سے فرمائیے، اس کے اوپر عمل پیرا ہونا،
किसी इंसान के बस में नहीं है जब तक कि अल्लाह की तौफीक शामिल हाल ना हो। इरादा करना हमारा काम है, नीयत का दुरुस्त करना ये हमारा काम है, कोशिश करना ये हमारा काम है, हरकत करनी ये हमारा काम है। बरकत तो अल्लाह करेगा, तौफीक तो अल्लाह देगा। अल्लाह ही जिसे चाहता है हिदायत नसीब फरमाता है, अल्लाह ही जिसे चाहता है सिराते मुस्तकीम पर गामजन फरमाता है। ये तो मशीयत खुदावंदी से होता है, ये इंसान के अपने इरादों से नहीं होता। हाँ ये बात जरूर है कि हमारे इरादे सच्चे और सुच्चे होने चाहिए, हमारी नीयत का दुरुस्त होना जरूरी है। अगर हम अपनी तरफ से ये चाहते हैं कि हम किसी जरिए से अल्लाह के करीब हो जाएं, कुरान मुकद्दस के करीब हो जाएं, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो जाएं, आपकी सुन्नतों के करीब हो जाएं, शरीयत मुहम्मदिया के करीब हो जाएं, अगर हम ये चाहते हैं तो जरूर अल्लाह हमें उनके करीब करेगा। क्योंकि हमारी नीयत के अंदर इखलास है, हमारी नीयत के अंदर कोई खोट नहीं है, हमारी नीयत खालिस अल्लाह के लिए है। हम अल्लाह का तारुफ चाहते हैं, हम अल्लाह तक पहुंचना चाहते हैं, हम जन्नत को हासिल करना चाहते हैं, हम वहां जाने के लिए सामान तैयार कर रहे हैं, हम कुरान को और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को, आपके एक एक मुबारक तरीके को अपनी जिंदगी के अंदर लाना चाहते हैं। ये इरादा करना हमारा काम है, हमारे बस में इतना ही काम है कि हम इरादा कर सकते हैं। वरना कुरान मुकद्दस में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं जिसे चाहता हूँ हिदायत नसीब फरमाता हूँ, और मैं जिसके बारे में गुमराही का दस्तखत कर दूं तो वो उसे कोई ऐसा पैदा नहीं दुनिया में हुआ कि जो उसे हिदायत दे सके। और अगर मैं किसी को हिदायत देना चाहूं तो दुनिया की सारी ताकतें उस पर खर्च हो जाए, सारी ताकतें उस पर सर्फ हो जाए और उसके पीछे लग जाए कि ये गुमराही की तरफ आए, तो वो नहीं आ सकता, इसलिए कि उसको हिदायत देने वाला रब्बुल आलमीन है। और अगर गुमराह को इस तरफ कोई लाना चाहता है लेकिन अल्लाह ने गुमराही का ठप्पा लगा दिया है तो उसको कोई हिदायत की तरफ नहीं ला सकता, इसलिए कि उसके सीने पर, उसके दिल पर, उस पर अल्लाह ने कुफ्र की जलालत की गुमराही की मोहर लगा दी है। अगर आप इस बात को और ही मजबूती से समझना चाहते हैं बतौर दलील, तो यूं समझिए कि एक मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तदबीर सोची कि मैं एक काम करता हूं, ये मक्का के लोग मेरी बात नहीं सुनते, मेरी बात नहीं मानते, एक बेहतरीन तरीका इख्तियार करता हूं, एक बेहतरीन तदबीर इख्तियार करता हूं, वो ये है कि मैं इनके सरदारों को जमा करता हूं, जितने बड़े लोग हैं सरदार हैं उन सबको जमा करता हूं, और जमा करने के बाद मैं खिताब करूंगा, मैं उनको समझाऊंगा तो वो समझ जाएंगे। जाहिर है कि जब बड़े समझ जाएंगे तो छोटे आज खुद समझ जाएंगे, जब बड़े बदल जाएंगे तो छोटे भी बदल जाएंगे। ये सोचकर जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मीटिंग रखी, उन लोगों को बुलाया और बुलाने के बाद खिताब फरमा रहे थे। इतने में हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम आते हैं जो कि नाबीना सहाबी हैं, वो आपकी खिदमत में आते हैं तो आप उनकी तरफ अपना रुखे अनवर नहीं करते हैं, उनकी तरफ तवज्जो नहीं करते हैं, बल्कि उन्हें जरा सा डांट देते हैं कि आप एक तरफ हो जाइए, आप एक तरफ बैठ जाइए, आपसे बाद में बात करेंगे, पहले मुझे इनसे बात करने दीजिए। तो फौरन अल्लाह की तरफ से वही उतरती है, आबस वतवल्ला अंजाहुल अमा, कि ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों को समझाने से कुछ नहीं होने वाला है। जिन लोगों के सामने आप खिताब फरमा रहे हैं, जिन लोगों को आप समझाना चाह रहे हैं, जिन लोगों को आप समझा रहे हैं और इस समझाने के जरिए से उन्हें राह हिदायत पर लाना चाहते हैं, तो तुम हजार कोशिशें कर लो ये राह हिदायत पर नहीं आ सकते हैं, इन्हें हिदायत नसीब नहीं हो सकती है, इसलिए कि मैंने इनके कुफ्र और जलालत पर ठप्पा लगा दिया है, मोहर लगा दी है, इनके सीनों पर मोहर लगा दी है मैंने कुफ्र की, मैंने गुमराही की,
इनके सीनों के ऊपर मोहर लगा दी है, इसलिए ये इस्लाम में दाखिल नहीं होंगे, ये राह हिदायत पर नहीं आएंगे। आप इनकी तरफ तवज्जो ना फरमाइए, इनको जाने दीजिए, अपने काम से काम रखिए। अलबत्ता ये जो नाबीना सहाबी हैं, ये बड़ी तड़प से आपके पास आए हैं, ये बड़े जज्बात को लेकर आपके पास आए हैं, ये बड़ी तड़प से आपके पास आए हैं, इसलिए आप इनको समझाइए, इनको बतलाइए। इनको अगर आप बतलाएंगे तो ये बड़ी अजमत के साथ आपकी बात को सुनेंगे, कदरदानी और अमल की नीयत के साथ आपकी बात को सुनेंगे, और उसके बाद इस पर अमल पैरा होकर अपनी जिंदगी को बेहतरीन ढांचे में ये डालेंगे। तो ये रहयाब लोग हैं, इनको आप जो समझाएंगे ये समझेंगे, मगर इन लोगों को समझाने से आपका कुछ नहीं बनने वाला, इसलिए कि मैंने इनके सीनों पर कुफ्र की मोहर लगा दी। तो बात यह चल रही थी कि जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला चाहते हैं उसे हिदायत नसीब फरमाते हैं, और जिसके बारे में चाहते हैं गुमराही का ठप्पा उस पर लगा देते हैं। इसलिए कुरान मुकद्दस के बारे में आया कि लितुखरिजन नास मिन अज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, कि मैंने कुरान मुकद्दस को जो नाजिल फरमाया वो इसलिए नाजिल फरमाया ताकि आप इस किताब के जरिए से, इस किताबी पैगाम के जरिए से लोगों को कुफ्र और ज़लालत, शिर्क, बिदात, खुराफात, रसूमात, मुख्तलिफ तरीके की रसूमात से आप लोगों को निकाल कर, उन अंधेरियों से निकाल कर आप लोगों को रोशनी की तरफ इस किताब के जरिए से लाएं। इसमें जो अहकामात नाजिल हुए उनको उनके सामने पेश कीजिए, तो वो खुद राह हिदायत पर आएंगे। हाँ, मगर उनमें से राह हिदायत पर वही आएंगे जिनके बारे में अल्लाह ने हिदायत का फैसला करना होगा, जिनके लिए अल्लाह ने यह फैसला कर दिया है कि इन्हें हिदायत नसीब नहीं होने वाली, तो आप उन्हें हिदायत नहीं दे सकते हैं। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि कुरान मुकद्दस इसलिए नाजिल हुआ कि इसको लोगों के सामने रखा जाए और लोगों को कुफ्र और जलालत की गुमराही से निकाल कर सीधे रास्ते की तरफ लाया जाए। इसी के ताल्लुक से कुरान मुकद्दस में एक मकाम पर फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ए नबी अलैहि सलातु व सलाम, आप लोगों से यह सवाल कीजिए, कुरान के ताल्लुक से और इल्म वालों के ताल्लुक से यह सवाल कीजिए कि लोगों बताओ, क्या अंधेरा और रोशनी बराबर हो सकती है? तो जाहिर है कि जवाब आएगा कि नहीं, दोनों बराबर नहीं हो सकते। अंधेरा एक अलग शक्ल का नाम है, रोशनी एक अलग शक्ल का नाम है, अंधेरा और रोशनी बराबर कैसे हो सकते हैं? जाहिर है कि ये दोनों बराबर नहीं हो सकते हैं। जैसे अंधेरा और रोशनी बराबर नहीं हो सकते हैं, इसी तरह एक जानने वाला और एक न जानने वाला बराबर नहीं हो सकता। इसी तरीके से कुरान मुकद्दस में एक और मकाम पर फरमाया, कुल हल यस्तवी الذين يعلمون والذين لا يعلمون, ए नबी अलैहि सलातु वस्सलाम, आप लोगों को यह भी कह दीजिए कि ए लोगों बताओ, हल यस्तवी الذين يعلمون والذين لا يعلمون, कि क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं? क्या जाहिल और पढ़े लिखे लोग बराबर हो सकते हैं? क्या आलिम और जाहिल बराबर हो सकता है? जाहिर है कि बराबर नहीं हो सकता है। इसलिए चाहिए कि हर इंसान इल्म रखे, हर इंसान आलिम बने। आलिम का मतलब मुख्तसर क्लासों का पढ़ लेना या एक खास निसाब का पढ़ लेना नहीं है, बल्कि आप कुरान के आलिम बनिए, कुरान को जानने वाले बनिए, कुरान का तर्जमा पढ़कर आलिम बनिए, कुरान की तफसीर किसी अच्छे उस्ताद के पास बैठकर आप पढ़िए, तो आप आलिम कुरान हो जाएंगे। यह जरूरी नहीं है कि आप इतनी सारी किताबें पढ़ लें। तो खैर, कुल हल यस्तवी الذين يعلمون والذين لا يعلمون, कि आप लोगों से कह दीजिए कि लोगों, पढ़े लिखे लोग, आलिम और जाहिल में फर्क है, बराबरी नहीं हो सकती है। इसी तरीके से आलिम और जाहिल का मसला है कि आलिम और जाहिल फजीलत में बराबर नहीं हो सकते हैं। अगर आलिम की फजीलत है तो ये उसकी जात की फजीलत क्यों हो रही है? ये उसके अंदर कोई कमाल है, किस वजह से हो रही है? नहीं, ये उसकी फजीलत सिर्फ कुरान की वजह से हो रही है, इसलिए कि कुरान फजीलत वाला कलाम है।
जब वो फजीलत वाले कलाम से जुड़ा है तो फजीलत वाले कलाम से जुड़ने की वजह से इसकी फजीलत आम इंसानों से आम लोगों से बढ़ गई। क्यों? इसलिए कि ये कुरान किसी आम शख्सियत और हस्ती और जात का नहीं है, बल्कि ये तो अजमत वाले रब का कलाम है। अजमत वाला रब का कलाम होने की वजह से और अजमत वाला कलाम होने की वजह से और उससे मुंसलिक होने की वजह से एक इंसान फजीलत वाला, वकार वाला, इज्जत वाला, जलाल वाला, रफात वाला बन जाता। क्यों बनता है? इसलिए कि उसका ताल्लुक किससे है? कुरान से है। क्यों? कुरान से जुड़ने की वजह से ऐसा क्यों हो रहा है? इसलिए कि कुरान तो इज्जत वाली किताब है, कुरान तो अजमत वाली किताब है, कुरान तो फजीलत वाली किताब है। और ये किताब ऐसी फजीलतों की मालिक क्यों है? इसलिए कि इसको नाजिल करने वाला रब ही फजीलतों वाला है, इसको लाने वाला हजरत जिब्रील अमीन ही फजीलतों वाला है। जिस कल्ब आधार पर यह नाजिल हो रहा है वो सीना ही बड़ा फजीलतों वाला है, इसलिए ये कलाम भी बड़ा ही फजीलतों का हामिल कलाम है। इसी तरीके से कुरान के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने एक मकाम पर फरमाया, वलकद यसरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को आसान कर दिया है। लिज़्ज़िक्र के माना आप ये भी कर सकते हैं कि हमने याद करने के एतबार से आसान कर दिया है। अगर आप ये माना करेंगे तो तर्जमा फिर भी बिल्कुल फिट है। क्यों? इसलिए कि आप दुनिया के अंदर एक तायराना नजर डालिए तो आपको हाफिज़े कुरान तो जा बजा मिलेंगे। किसी और किताब का, किसी और निसाब का, तौरात का, इंजील का, जबूर का, आसमानी सहीफों का, इसी तरीके से दुनिया में चलने वाले निसाब में से किसी किताब का हाफिज आपको कोई नहीं मिलेगा, मगर हाफिज कुरान आपको गली गली मिलेगा, करिया करिया मिलेगा, शहर शहर मिलेगा, रियासतों में मिलेगा, मुल्कों में मिलेगा, आलम इस्लाम के अंदर आपको हाफिज कुरान मिलेगा। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने फरमाया वलकद यसरनल कुरान लिज़्ज़िक्र, कि हमने कुरान को आसान फरमा दिया है याद करने के लिए। एक दूसरा माना भी इसका कर सकते हैं, लिज़्ज़िक्र के माना नसीहत हासिल करने के एतबार से यह आसान है, इसको हमने आसान बनाया नसीहत हासिल करने के एतबार से। अगर आप इससे नसीहत हासिल करना चाहें तो बिल्कुल आसान बात है, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, किसी और किताब को शामिल करने की जरूरत नहीं है, खरीदने की जरूरत नहीं है। आप कुरान को पढ़िए, कुरान के अंदर आपको सब कुछ एक ही जगह मिल जाएगा, पूरे कुरान के अंदर आपको सब कुछ मिलेगा, जिंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका आपको मिलेगा, आपकी कदम ब कदम रहनुमाई होगी, मौका ब मौका कुरान आपकी रहबरी करेगा। आप कुरान खोलते जाओ और नसीहत हासिल करते जाओ, राह हिदायत पर गामजन होते चले जाओ। तो इस एतबार से लिज़्ज़िक्र का ये माना करना भी दुरुस्त हुआ कि ये कुरान हमने आसान फरमा दिया है नसीहत हासिल करने के लिए। तो अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं, फहल मिन मुद्दकिर, के लोगों क्या तुम में से कोई ऐसा इंसान है जो नसीहत हासिल करना चाहता है? तो जवाब ये होगा कि हाँ, नसीहत तो हम सब हासिल करना चाहते हैं, मगर हम नसीहत हासिल करना चाहते हैं कुरान से कटकर, उलमा से कटकर, मदारिस से कटकर, मसाजिद से कटकर, अल्लाह की जात से कटकर, रसूलुल्लाह की जात से कटकर, शरीयत मुहम्मदिया से कटकर, दीन मतीन से कटकर, इन सारे सलासिल से कटकर हम हिदायत चाहते हैं, नसीहत चाहते हैं। तो फिर आपको नसीहत मिलने वाली नहीं है। आप सपने तो देख सकते हैं मगर नसीहत आपको नहीं मिल सकती है, हिदायत आपको नहीं मिल सकती है। अगर आप हिदायत हासिल करना चाहते हो, नसीहत हासिल करना चाहते हो, तो कहीं जाने की तुम्हें जरूरत नहीं है। आओ कुरान को खोलो, कुरान तुम्हारे लिए राह हिदायत है, कुरान तुम्हारे लिए सरचश्मा हिदायत है, कुरान नसीहतों से लबरेज है, कुरान के ताल्लुक से अल्लाह फरमा रहा है, या अय्युहन नास कद जातकुम मौइदतुम मिन रब्बिकुम, ए दुनिया में बसने वाली इंसानियत, तुम सब लोगों के लिए एक नसीहत नामा कुरान की सूरत में तुम्हारे रब की तरफ से आ चुका है। अगर तुम नसीहत हासिल करना चाहते हो, अगर तुम हिदायत हासिल करना चाहते हो, अगर तुम राह हिदायत पर गामजन होना चाहते हो, तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है, किसी की रहबरी की जरूरत नहीं है, किसी की रहनुमाई की जरूरत नहीं है, सीधे कुरान की तरफ रुजू कर लीजिए, सीधे कुरान को उठा लीजिए, कुरान को पढ़ते जाइए और कुरान को अपनी जिंदगी के अंदर लाते जाइए।
चाहिए तो ये आपके लिए नसीहत का काम करेगा, ये आपके लिए सरचश्मा हिदायत बन जाएगा, ये हिदायत की राहें खोलेगा। इसी तरीके से हदीस रसूल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इकराउल कुरान फइन्नहु याती यौमल क़ियामति शफीअन लिअस्हाबी, के लोगो कुरान पढ़ा करो, कुरान पढ़ा करो, कुरान की तिलावत किया करो, कुरान का तर्जमा भी सीखा करो, तर्जमा सीख कर कुरान पढ़ो तो मजा आ जाएगा, तफसीर सीख कर कुरान पढ़ो तो मजा आ जाएगा, फिर तुम्हारी नमाजें बेमजा नहीं होगी, फिर तुम ये शिकायत नहीं करोगे कि हमें नमाज में मजा नहीं आता, फिर तो तुम कहोगे कि नमाज का वक्त बढ़ता क्यों नहीं, ये नमाज का वक्त खत्म क्यों हो गया है, जरा 10 मिनट और होने चाहिए थे, मैं अपने सजदे को और लंबा कर लेता, मैं अपने रुकू को और लंबा कर लेता, मैं किरात को और लंबा कर लेता, फिर तो आपको किरात करने में मजा आएगा, फिर तो आपको इबादत में दिल लगेगा, फिर तो आपको इबादत करने में मजा आ जाएगा। हर तरह की इबादत में आपको मजा तब आएगा जब आप कुरान पढ़ेंगे, और कुरान उस तरह पढ़ेंगे जिस तरह पढ़ने का हक है। वरत्तिलिल कुरान तरतीला, लोगों कुरान को पढ़ो मगर ठहर ठहर कर पढ़ो, कुरान को उस तरीके से पढ़ो जैसे कुरान नाजिल हुआ है। कुरान अरबी में नाजिल हुआ है तो अरबी में पढ़ो, गोजरी में नहीं चलेगा, किसी आम जुबान में ये नहीं चलेगा। अगर कुरान को दुरुस्त करना चाहते हो, कुरान पढ़ना चाहते हो तो उस तरह पढ़ो जैसे कुरान नाजिल हुआ था। पता ये चला कि कुरान अरबी में नाजिल हुआ था तो अरबी में ही पढ़ना पड़ेगा। अगर कोई अपनी अपनी जुबान में कुरान पढ़ना चाहता है तो वह मरदूद तो हो सकता है, काबिल कबूल नहीं हो सकता है। कुरान को पढ़ो लोगों, लोगों मैं एक बात अपने दर्द दिल की करने जा रहा हूं कि आज कुरान पढ़ने वाले आपको हजारों मिल जाएंगे मगर दुरुस्त कुरान पढ़ने वाले आप हजारों में कुछ ही मिलेंगे आपको। इसलिए आप और आपसे मुताल्लिकीन जितने हजरात हैं उनको मैं ये पैगाम देना चाहता हूं, अपने दिल का दर्द आपके सामने रखना चाहता हूं और आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूं कि लोगों, लोगों कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो मगर किसी अच्छे उस्ताद के पास पढ़ो। उस उस्ताद के पास मत पढ़ो जिसको खुद पता नहीं है, जिसको खुद कुरान नहीं आता, उससे कुरान पढ़कर तुम जहन्नम में जाने वाला काम मत करो। आओ मैं इसी के ताल्लुक से एक मसला बताकर आपको बात खत्म करता हूँ। कुरान के ताल्लुक से आता है कि अगर आप नमाज में किरात करते हैं और किरात में आपका हर्फ तब्दील हो जाता है, आपका जबर जेर पेश तब्दील हो जाता है, तो जबर जेर पेश का बड़ा मसला रहता है। जो लोग इल्मे नहव जानते हैं, जो इल्म के जानने वाले लोग हैं, उनको पता है कि जबर की जगह जेर लगाओगे तो नुकसान क्या होगा, जेर की जगह जबर लगाओगे तो नुकसान क्या होगा, शद की जगह मद लगाओगे तो नुकसान क्या होगा, ये तो इल्म रखने वाले लोग जानते हैं। तो जहां जबर लगाना होगा, जहां अल्लाह को किसी काम में फाइल बनाना था, फाइल का मतलब कि आसमानों को और जमीन को पैदा करने वाली जात अल्लाह की है, लोगों को रिस्क देने वाली जात अल्लाह की है, और लफ्ज़े अल्लाह कुरान में जहां ये बताने के लिए आया कि मिल्कियत आसमानों और जमीनों की अल्लाह के लिए है, यहां फाइल अल्लाह को बनाना है। अगर आप अल्लाह की जगह किसी और को फाइल बना देते हैं, यानी लफ्ज़े अल्लाह के ऊपर पेश लगाना था और पेश लगाने की बजाय आप जबर लगा रहे हैं, मतलब यह है कि बनाया किसी और ने, जाहिर है कि इसका माना बदल गया। जबर जेर पेश लगाने से यहां तो माना बदल गया। आप बताइए कि अगर आपका जबर जेर पेश बदल जाता है और उसका माना बदल जाता है तो बताओ तुम्हारी नमाज होगी या नहीं होगी, नमाज होगी या नहीं होगी? जाहिर है कि तुम्हारी नमाज कैसे होगी जब उसका माना ही बदल गया। तुम ये कह रहे हो कि जमीन और आसमान का बनाने वाला कोई और है, अल्लाह नहीं है, तो क्या तुम्हारी नमाज हो जाएगी? और तुम अल्लाह के सामने खड़े हो और अल्लाह को यह कह रहे हो कि आसमान को तूने नहीं किसी और ने बनाया, जमीन को तूने नहीं किसी और ने बनाया, तो अंदाजा लगाइए कि माना बदल जाएगा। जब माना बदल जाएगा तो फिर तुम्हारी नमाज भी नहीं होगी, ज़ाय वक्त तो हो सकता है, आपका वक्त तो ज़ाय हो सकता है मगर आपकी नमाज नहीं हो सकती है। इसलिए मेरे मुसलमान भाइयों, जो लोग बुजुर्ग हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूँ, अपने बच्चों की तालीम की फिक्र करो और अपने बच्चों को हर तरह की तालीम आप देते हो, साथ ही साथ 1 घंटे के लिए मकातिब और मदारिस का रुख अपने बच्चों का जरूर करवाएं। और मैं साथ ही साथ ये गुजारिश करना बिल्कुल ज़रूरी समझता हूँ कि अपने बच्चों के लिए अच्छे उस्ताद का इंतखाब कीजिए, ऐसे उस्ताद का इंतखाब कीजिए कि जो कुरान अच्छा पढ़ने वाला है,
जो कुरान अच्छा जानने वाला है, जो पढ़ना भी अच्छा जानता है और पढ़ाना भी अच्छा जानता है, वरना मार्केट में हर तरह के लोग अवेलेबल हैं, आपको मिल जाएंगे बड़े सस्ते दाम पे आपको मिल जाएंगे, मगर वो कुरान नहीं पढ़ते, कुरान के साथ जुल्म करते हैं, ऐसे लोगों के ऊपर कुरान लानत भेजता है कि जो मुझे गलत पढ़ रहा है कुरान उसके ऊपर लानत भेजता है। इसलिए मेरे मुसलमान भाइयों, अपने बच्चों की दीनी तालीम का खास तौर से फिक्र करें और उसके लिए किसी अच्छे उस्ताद का इंतखाब करें, किसी अच्छे कुरान पढ़ने वाले कारी को ढूंढें और उसके पास अपने बच्चे को भेजें, तो इंशाअल्लाह आपका बेड़ा पार होगा और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बनेगा। अल्लाह तबारक व तआला कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।